गाड़ी में भर दिया आज पुट्टी। पुट्टी का कट्टा कम से कम 150 कट्टा भाई, 40 किलो को एक कट्टा, करीबन 6 टन वजन है। 6 टन वजन भाई 3000 में आई है कासना से दनकौर। 20 किलोमीटर भाई, 20 किलोमीटर आना, 20 किलोमीटर जाना, 40 किलोमीटर 3000 में 6 टन वजन है भाई। धन्यवाद भाई।